السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الشيخ رحمه الله: وللقدر أربع مراتب. المرتبة الأولى العلم، فنؤمن بأن الله تعالى بكل شيء عليم، علم ما كان وما يكون وكيف يكون بعلمه الأزلي الأبدي، فلا يتجدد له علم بعد جهل، ولا يلحقه نسيان بعد علم. المرتبة الثانية الكتابة، فنؤمن بأن الله تعالى كتب في اللوح المحفوظ ما هو كائن إلى يوم القيامة. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. المرتبة الثالثة المشيئة، فنؤمن بأن الله تعالى قد شاء كل ما في السماوات والأرض، لا يكون شيء إلا بمشيئته، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. المرتبة الرابعة الخلق، فنؤمن بأن الله تعالى خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل، له مقاليد السماوات والأرض. الله سبحانه وتعالى کی آپ سب پر رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں. اللہ تعالی ہم سب کی رہنمائی، اطاعت اور خیر کی طرف فرمائے. جب تک دار فانی کے اندر زندہ رکھے، توحید و سنت پہ زندہ رکھے، جب ہمارا خاتمہ فرمائے تو توحید و سنت پر خاتمہ فرمائے. آج اس کتاب کا ہمارا 48 درس ہے. اس درس کے اندر ہم ارکان ایمان کے چھٹے رکن تقدیر کا دوسرا حصہ آج پڑھ رہے ہیں. تقدیر کے تعلق سے ہمارے یہ دوسرا درس ہے. کل ہم نے تقدیر کی تعریف پڑھی تھی کہ تقدیر کس کو کہتے ہیں، اور اس کے تعلق سے کچھ اور اہم چیزیں پڑھی تھیں، اور ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ وللقدر اربع مراتب، کہ تقدیر کے کتنے مراتب ہیں؟ تقدیر کے چار مراتب ہیں. تقدیر کے چار درجات ہیں. اس میں سے پہلا جو تھا وہ تھا العلم، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا علم. اور ہم نے اس تعلق سے یہ پڑھا کہ اس بات پر ایمان لانا کہ اللہ تعالی ہر چیز کو اجمالی اور تفصیلی طور پر ہمیشہ ہمیش سے جانتا ہے. اجمالی یعنی شارٹ شارٹ، یعنی اس کو اگر انگلش میں ہم کہیں تو اجمالی کا یعنی جو مختصر معلومات ہوتے ہیں، اور تفصیلی یعنی ڈیٹیل کے ساتھ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہر چیز کے تعلق سے اجمالی اور تفصیلی طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہمیشہ ہمیش سے علم ہے، خواہ اس چیز کا تعلق، یعنی جو چیز ہے اس چیز کا تعلق اللہ کے افعال یعنی اللہ کے کام سے ہو یا پھر بندوں کے کام سے ہو، اس سے کوئی غرض نہیں ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ان چیزوں کے تعلق سے پورا علم ہے. جیسا کہ شیخ رحمہ اللہ نے کہا کہ بِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہر چیز کے بارے میں علم ہے. عَلِمَ مَا كَانَ وَمَا يَكُونُ وَكَيْفَ يَكُونُ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو علم ہے جو کچھ ہو چکا. مَا كَانَ، عَلِمَ مَا كَانَ، اللہ جانتا ہے جو کچھ ہو چکا. وَمَا يَكُونُ، اور جو ہوگا. وَكَيْفَ يَكُونُ، اور وہ کیسے ہوگا، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو علم ہے. بعلمه الازلی الابدی، اور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جو علم ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم جو ہے یہ ہمیشہ سے ہے، ایسا نہیں ہے. فلا يتجدد له علم بعد جهل ولا يلحقه نسيان بعد علم، ایسا نہیں ہے. جسے کل میں نے آپ کو یہ بات بتائی تھی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو علم ہے وہ حادث نہیں ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ اللہ کو پہلے علم نہیں تھا، وہ چیز کا واقع ہوئی، حادث ہوئی، اور اس کے بعد اللہ کو علم ہوا، ایسا نہیں. اللہ کو اس چیز کے بارے میں پہلے سے علم تھا. اللہ کا علم ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ سے رہے گا.
फिर आपने कहा वला यलहकु निस्यानुम बाद इल्मिन, और इल्म के बाद अल्लाह सुभान व तआला के इल्म के बाद उसे न सहव यानी न भूल, अल्लाह के इल्म में न भूल होती है, न सहव न ही कोई गलती का इम्कान है, और न ही ऐसा है कि अल्लाह सुभान व तआला इल्म के बाद भूलता है। तो ये तकदीर का पहला मर्तबा कल हमने इस ताल्लुक से जो है कुछ चीजें अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी थी। पहले हम इन तकदीर के चार मरातिब को पढ़ लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह मैं आपको एक बहुत ही कीमती चीज, एक एक कायदा है, कल किसी बहन ने सवाल किया था उस कायदे की तफसील के ताल्लुक से, लेकिन शायद आज वो मौजूद नहीं है, इंतजार करते हैं, वो आते हैं तो इंशाअल्लाह आपको उसका उस कायदे की शरह आपके सामने करेंगे। तो अल्लाह सुबहानहू व तआला का जो इल्म है, ये इल्म अबदी है, अजली है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा। जो हो चुका, जो होगा, होगा तो कैसे होगा, सब अल्लाह के इल्म में पहले से मौजूद है, सब अल्लाह के इल्म में पहले से मौजूद है। तो अब जो है हमारा इस बात पर ईमान है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला को हर चीज के ताल्लुक से हमेशा से इल्म है, और अल्लाह सुबहानहु व तआला का इल्म ऐसा नहीं है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला को पहले किसी चीज के ताल्लुक से इल्म नहीं था, वो चीज हुई तब अल्लाह को इल्म, ऐसा नहीं है। और ना ही ऐसा है कि कोई चीज अल्लाह के इल्म में थी और उसके बाद अल्लाह सुबहानहु व तआला को भूल होगी, इसमें ऐसा भी नहीं। अल्लाह तआला फरमा वमा काना रब्बुका नसिया वमा काना रब्बुका नसीया वला यदिल्लु रब्बी वला यंसा, तो अल्लाह सुबहानहु व तआला की इल्म में भूल चूक नहीं है। तो अब हमारे ऊपर वाजिब है कि हम इस बात को जान लें कि अल्लाह सुबहानहु व तआला को हर चीज के ताल्लुक से इल्म है, यहां तक कि अल्लाह सुबहानहु व तआला को हमारे अफ़ाल के ताल्लुक से, जो हम काम करते हैं इन काम के ताल्लुक से भी अल्लाह सुबहानहु व तआला को इल्म है। उसके बाद दूसरा अल मर्तबतु सानिया, तकदीर का दूसरा मर्तबा अल किताबा। किताबा का माना है लिखना। पहला मर्तबा है इल्म कि अल्लाह सुबहानहु व तआला को हर चीज के ताल्लुक से इल्म था, जो हो चुका उसके बारे में भी, जो होगा कैसे होगा, ये अल्लाह के इल्म में पहले से मौजूद है। अब दूसरा मर्तबा ये है कि अल्लाह के इल्म में जो कुछ है अल्लाह सुबहान व तआला ने उसको लिख दिया है, अल किताब। फनुमिनु बिअन्न अल्लाह तआला कतब फिल लौहिल महफूज, हम ईमान लाते हैं कि अल्लाह सुबहान व तआला ने जो अल्लाह सुबहानहु व तआला का इल्म है, अल्लाह तआला ने अपने इल्म को लौहे महफूज के अंदर, लौह तख्ती, महफूज यानी ऐसी ऐसी तख्ती जो महफूज हो, जिस तक कोई इंसान नहीं पहुंच सकता, कोई हाथ नहीं पहुंच सकते, जिसमें कोई किसी तरह की तब्दीली नहीं कर सकता, जिसमें कोई किसी तरीके की चेंजिंग नहीं कर सकता, जिसको कोई चुरा नहीं सकता, जिसमें कोई हेर फेर नहीं कर सकता, इसीलिए लौहे महफूज इसको कहा जाता है। हाँ, सूरत अलबुरूज के आखिरी आदम फी लौहे महफूज, लौहे लौहे महफूज यानी ये लौह जो है ये महफूज है, न इस तक कोई हाथ पहुंच सकता है, न इसमें कोई हेर फेर हो सकता है, न इसमें कोई तब्दीली हुआ हो सकती है, न किसी की ऐसी ताकत है कि उस लौहे महफूज तक पहुंच सके या उसको हासिल कर सके या उसमें किसी तरह की तब्दीली कर सके। वो अलग बात है कि आज मुसलमानों के बातिल अकीदों में से एक बात एक ये भी है कि बाद पीरों की जब वो फजाइल बयान करते हैं तो वो यहां तक कह देते हैं कि फला गौसे आदम ने, नऊज़ु बिल्लाह थुम्मा नऊज़ु बिल्लाह, लौहे महफूज को लिया और उससे वो चीज मिटा दिया या उसके अंदर वो चीज लिख दी, जबकि लौहे महफूज ये इसका इसको इसको लौहे महफूज इसीलिए कहते हैं कि इस तक कोई हाथ नहीं पहुंच सकता, इसमें किसी तरह की तब्दीली और चेंजिंग मुमकिन नहीं है, नहीं फरिश्ते कर सकते हैं, नहीं अंबिया और रसूल कर सकते हैं, तो फिर एक आम इंसान कैसे कर सकता है। तो अल्लाह महफूज यानी अल महफूज अन अल अईदी वल महफूज अन अल तगयीर, लौह महफूज
यानी जो महफूज है हाथों से, जो महफूज है रद्दो बदल से, वहुव लौह ला यनालहु अहद, वो एक ऐसी तख्ती है, एक ऐसा लौह है जिसको कोई भी हासिल नहीं कर सकता और न ही उसमें कोई किसी तरह की तब्दीली कर सकता है। अब यहाँ पे सवाल होता है कि हल हादल लौह हल हुआ हादल लौह हादल लौह हल हुआ मिन खशब, क्या ये लकड़ी का है या लोहे का है या चांदी का है या सोने का है और या नूर का है, हमें इस ताल्लुक से कोई इल्म नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस ताल्लुक से कोई खबर नहीं दी। तो शेख कहते हैं कि हम कहेंगे अल्लाह आलम, अल्लाह को इस ताल्लुक से ज्यादा इल्म है, क्योंकि अल्लाह ने हमें इस ताल्लुक से कोई भी खबर नहीं दी। नुमिनु बिअन्नहु लौह महफूज, हमारा इस बात पर ईमान है कि ये लौह महफूज है, कतब अल्लाह तआला फीही मकादीर अलखल्क, जिसमें अल्लाह सुबहान व तआला ने मखलूक की, मखलूक मैंने आपको कल आपको कहा था कि मखलूक अल्लाह सुबहान व तआला की ذات, अल्लाह की अस्मा, अल्लाह के नाम, अल्लाह की सिफात, अल्लाह के अफ़ाल, अल्लाह के इनको छोड़ करके जो कुछ भी है वो सब मखलूक है, वो सब क्या है, वो सब मखलूक है। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने इस लौह महफूज के अंदर मखलूक की तकदीर को अल्लाह ने लिख दिया। मा हुआ काइनुन इला यौम अल-क़ियामा, कयामत तक जो कुछ होने वाला है वो अल्लाह के इल्म में भी है और अल्लाह ने उसको लौह महफूज के अंदर लिख भी दिया। और लिखने की कैफियत की कैसे लिखा गया, तो इस ताल्लुक से आपने ये बात सुनी होगी, शेख कहते हैं कि अन अल्लाह तआला लम्मा खलकल कलम, जब अल्लाह तआला ने कलम को पैदा किया तो कहा उक्तुब, कलम को कहा उक्तुब लिखो, فقال له القلم يا ربي ماذا اكتب, तो कलम ने कहा मेरे रब मैं क्या लिखूं, तो अल्लाह सुबहान व तआला ने हैं तो अल्लाह सुबहान व तआला ने क्या फरमाया, اكتب ما هو كائن الى يوم القيامه, कि लिख दे कयामत तक दुनिया में जो कुछ होने वाला है सबको लिख दे। अल्लाह अकबर, जब कलम से कहा उक्तुब लिखो तो कलम ने सवाल किया माजा अक्तुब मैं क्या लिखूं, माजा अक्तुब मैं क्या लिखूं, तो चूंकि सवाल जो है वो वाज़ह नहीं था तो इसलिए कलम ने सवाल किया कि माजा अक्तुब मैं क्या लिखूं। शेख कहते हैं तो अल्लाह ताला ने सवाल को वाज़ह किया, अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि उक्तुब मा हुआ काइनुन इला यौमिल क़ियामा, तुम लिख दो कयामत तक जो कुछ होने वाला है। فَكَتَبَ بِأَمْرِ اللَّهِ مَا هُوَ كَائِنٌ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, तो कलम ने अल्लाह के हुक्म से, ये कलम की ताकत नहीं थी कि वो लिखे, अल्लाह का हुक्म था, ये अल्लाह सुबहान व तआला की कुदरत थी कि तो कलम ने लिख दिया अल्लाह के हुक्म से जो कुछ कयामत तक होने वाला वो सब कुछ। فَانظُرْ خُضُوعَ الْقَائِنَاتِ خُضُوعَ الْكَائِنَاتِ لِلَّهِ, अल्लाह अकबर, शेख उसैमीन रहमतुल्लाह कहते हैं कि जरा गौर करो कायनात की चीजों के ताल्लुक से कि कायनात की चीजें किस तरीके से अल्लाह सुबहान व तआला की फरमा बरदार है, कैसे अल्लाह की इताअत और फरमा बरदारी में लगी हुई है कि अल्लाह ने कलम को हुक्म दिया लिखो तो एक इशारे में एक हुक्म पर कलम ने लिख दिया जो कुछ कयामत तक होने वाला वो सब। وانت يا ابن ادم لا تخضع الا بشرط, ए आदम के औला तू अल्लाह के सामने नहीं झुकता, तो ये कलम जो कि जमाद है, ऐसी मखलूक है जो जमाद है, है? जिसके अंदर जान नहीं, बेजान मखलूक है, लेकिन अल्लाह ने जब इसको हुक्म दिया तो इसने अल्लाह के हुक्म की पैरवी की, इसने अल्लाह के हुक्म की क्या की, इसने अल्लाह के हुक्म की पैरवी की। और इस तअल्लुक से इल्म और किताबा, यानी अल्लाह सुबहान व तआला का इल्म और किताबा, इसकी दलील सूरतुल हज की आयत नंबर 7, जिसके अंदर अल्लाह ताला फरमाता है, आयत नंबर 70 सूरतुल हज आयत नंबर 70, अल्लाह ताला फरमाता है अलम तअलम अन अल्लाह यअलम मा फिस समाई वल अर्द इन ذلك في كتاب इन ذلك على الله يسير, अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला फरमाता है अलम तअलम, क्या तुम नहीं जानते, अन अल्लाह यअलम मा फिस समाई वल अर्द, कि आसमान और जमीन की हर चीज अल्लाह के इल्म में है, अलम तअलम, क्या तुम नहीं जानते, अन अल्लाह यअलम मा फिस समाई वल अर्द, कि अल्लाह इल्म रखता है, अल्लाह जानता है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है। ये इल्म की दलील हो गई, ये किसकी दलील हो गई,
पहले मरतबे इल्म की दलील हुई, जो अभी हमने पढ़ा कि अल्लाह को कायनात की चीजों के ताल्लुक से हमेशा से इल्म था, जो हो चुका, जो होगा, कैसे होगा, इसकी दलील क्या है? अलम तअलम अन अल्लाह यअलम मा फिस समाई वल अर्ध, क्या तुझे नहीं मालूम, क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह जानता है आसमान और जमीन की हर चीज को, या अल्लाह ताला के इल्म में आसमान और जमीन की हर चीज अल्लाह के इल्म में। फिर अल्लाह ताला फरमाता है इन्ना दालिका फी किताब, इन्ना दालिका फी किताब, और ये अल्लाह के इल्म में जो कुछ है आसमान और जमीन की चीजें, इन्ना दालिका फी किताब, ये सब एक किताब लौहे महफूज में लिखा हुआ है, एक किताब में लिखा हुआ है, यानी लौहे महफूज में लिखा हुआ। फिर अल्लाह ताला फरमाता है इन्ना ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ, अल्लाह अकबर, और ये चीज, ये जो कुछ अल्लाह सुबहान व तआला के इल्म में है, ये सब लौहे महफूज के अंदर लिखा हुआ है, इन्ना ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ, ये सब अल्लाह सुबहान व तआला पर बिल्कुल आसान है, अल्लाह के लिए ये बिल्कुल आसान है, इसमें किसी तरीके की कोई दुश्वारी और कोई तकलीफ अल्लाह सुबहान व तआला को नहीं है। यानी अल्लाह ताला ने जो पहले ये कि अलम तअलम, क्या तुम नहीं जानते, इसको अरबी जुबान के अंदर अल इस्तिफहाम तकरीरी कहा जाता है, शेख ने भी इसको यहां बयान किया कि अल इस्तिफहाम तकरीरी, यानी सवाल को साबित करने के लिए इस तरीके से सवाल करना, क्या तुझे नहीं मालूम। और कुरान में अल्लाह ताला ने इस तरीके से बहुत सारे सवाल किए, सूरह अलक, अलम तअलम बि अन्न अल्लाह यरा, अलम तअलम बि अन्न अल्लाह यअलम मा फिस समाई वल अर्ध, तो ये इस्तिफहाम तकरीरी है, जैसे अल्लाह ताला के अलम नशरह लक सदरक, अलम यकुन नुत्फतन मिन मनी युमना, तो ये अल्लाह सुबहान व तआला का एक अल्लाह सुबहान व तआला कुरान के अंदर एक उसलूब, एक तरीका अल्लाह सुबहान व तआला इस तरीके का अपनाता है, जिसके जरिए से अल्लाह सुबहान व तआला हम इंसानों को समझाता है। अल्लाह ताला का इन्ना ذلك على الله يسير, यानी इन्ना किताबत ذلك على الله يسيرة, यानी ये अल्लाह लाहे महफूज के अंदर ये सब कुछ लिखना, ये अल्लाह के लिए आसान है। فالله عز وجل لم يحتج إلى أدوات, अल्लाह को लिखने के लिए किसी स्याही की जरूरत नहीं है, और कलम की, पेन की, किसी चीज की जरूरत नहीं है, बल بكلمة واحدة, शेख फरमाते हैं बल्कि एक ही कलमे के जरिए से अल्लाह ने कहा कलम को, का उक्तुब लिखो, मा हुआ काइन, जो कुछ होने वाला है दुनिया में कलम ने लिख दिया, और ये अल्लाह के लिए आसान। तो ये जो आयत है, इस आयत में दोनों मर्तबा इल्म और किताबा दोनों की दलील मौजूद है। उसके बाद अल मर्तबतु सालिसतु अल मशीअतु, तीसरा जो मर्तबा है वो मशीअत, उर्दू में अगर हम इसको तर्जमा करें तो मशीअत यानी चाहत, मशीअत यानी चाहत, فنؤمن بأن الله قد شاء كل ما في السماوات والأرض لا يكون شيء إلا بمشيئته ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن। अब यहाँ पे हमारा ईमान है, शेख फरमाते हैं कि हम ईमान लेने अहले सुन्ना वल जमा का ईमान इस बात पर, किस बात पर, कि आसमान और जमीन की हर चीज अल्लाह की चाहत, अल्लाह की मशीयत के मुताबिक होती है, कोई चीज भी अल्लाह की मशीयत के बगैर वाकई नहीं होती, जो अल्लाह ताला चाहता है वही होता है, और जो अल्लाह नहीं चाहता वो नहीं होता, ये मशीयत है। ये तकदीर का तीसरा मर्तबा है, ये तकदीर का तीसरा मर्तबा है, पहले इल्म है, उसके बाद किताबा है कि अल्लाह को जो इल्म था अल्लाह ने उसको लिख दिया, अब उसके बाद तीसरी चीज है मशीयत, यानी पूरी तमाम कायनात में कोई भी काम अल्लाह की मशीयत के बगैर नहीं हो सकता, खा उस चाहे उसका ताल्लुक अल्लाह के फेल यानी अल्लाह के काम से हो, या फिर मखलूक के काम से, मखलूक के फेल से हो। क्यों? क्योंकि अल्लाह सुबहाना व तआला के
अल्लाह की मशीयत के बगैर कोई भी चीज दुनिया के अंदर वाकई नहीं हो सकती। इसीलिए शेख फरमाते हैं, फल कायनात कुल्लुहा बिमशीयतिल्लाह, सारी कायनात जितनी भी है सब अल्लाह की मशीयत के मुताबिक है। मिस्लु फिल अब्द, जैसे बंदे का काम करना, वल मतर बारिश का होना, व खल्क इंसान इंसान का पैदा होना, फकुल्लु शयइन बिमशीयतिल्लाह, ये सारी चीज अल्लाह की मशीयत के मुताबिक हो रही है। सवाउन काना मिन अफआलिही अल्लती ला यफअलुहा इल्ला हुवा औ मिन अफआलिल इबाद, चाहे वो काम जिनको अल्लाह के अलावा कोई नहीं कर सकता, चाहे वो बंदों के काम, जो कुछ भी हो रहा है अल्लाह के काम, बंदों के काम, सब अल्लाह की मशीयत के, सब अल्लाह की मशीयत के मुताबिक हो रहा है। अल्लाह की मशीयत और अल्लाह की चाहत से कोई भी चीज बाहर नहीं है। और अल्लाह सुबहानहु व तआला ने ये उसूल रखा है कि कोई भी चीज अल्लाह सुबहानहु व तआला की मशीयत के बगैर नहीं हो सकती। इसीलिए शेख ने आगे कहा, मा शाअ अल्लाहु काना व मा लम यशा लम यकुन, जो अल्लाह चाहता है वो होता है, जो अल्लाह नहीं चाहता वो नहीं होता। उसके बाद चौथा मर्तबा है अल मर्तबतु राबिअतु अल खल्कु, चौथा मर्तबा है खल्क, मखलूक। और इससे पहले भी मैंने आपको कहा कि मखलूक दरअसल कहते किसको है, ठीक है? तो खल्क अल्लाह सुबहान तआला की दात, उसके असमा व सिफात, उसके अफ़ाल अखबार के बाद जो कुछ भी है वो सब अल्लाह की मखलूक है। वो सब क्या है? अल्लाह सुबहान व तआला की मखलूक है। इसीलिए शेख ने कहा अल मर्तबतु राबिअतु अल खल्क, चौथा मर्तबा है तखलीक यानी मखलूक। फनुमिनु बि अन्न अल्लाह तआला, हम इस बात पर ईमान लाते हैं। किस चीज बात बात पर? जैसा कि अल्लाह तआला ने फरमाया सूरह ज़ुमर आयत नंबर 62 63 62 और 63, अल्लाह फरमाता है अल्लाहु खालिकु कुल्ली शै, अल्लाहु खालिकु कुल्ली शै, अल्लाह तआला ही हर चीज को पैदा करने वाला है, अल्लाह तआला ही हर चीज का खालिक है। वहु अला कुल्ली शैइन वकील, और वो हर चीज पर निगहबान है। लहू मकालीदु समावाति वल अर्द, उसी के लिए हैं जमीन व आसमान की चाबियां। अब इस आयत के अंदर अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इस चीज को वाज़ह किया, इस चीज को वाज़ह किया कि जितनी भी मखलूकात है, जितनी भी चीजें हैं, उन चीजों का खालिक कौन है? उन चीजों का खालिक अल्लाह सुबहानहु वतआला है, और वही हर चीज पर निगहबान है, और जमीन और आसमान की खदानों की कुंजियां भी अल्लाह सुबहानहु वतआला के पास। शेख इब्न उथैमीन रहमतुल्लाह बयान फरमाते हैं कि कौलुहु खालिकु कुल्ली शै, फकुल्लु शैइन मखलूकुन लिल्लाह, हर चीज अल्लाह की मखलूक है। फल इंसानु इंसान, व अमलुहु उसका अमल, व हरकतु उसकी हरकत, कुल्लुहा मखलूकतुन लिल्लाह, सब अल्लाह की मखलूक है। बल कुल्लु हरकतिन फहिया खल्कुन लिल्लाह, बल्कि जो कुछ हरकत होती है ये सब अल्लाह की मखलूक है। व कुल्लु सुकून फहुवा खल्कुल्लाहि अज्जा वजल, और हर सुकून ये अल्लाह सुबहानहु व तआला की हरकत होती है। जैसे कोई चीज हिल रही हरकत, ये भी अल्लाह की मखलूक है। कोई चीज रुक गई, सुकून आ गया, ठहर गई, ये भी अल्लाह की मखलूक है। ये सब अल्लाह की मखलूक है। और इस ताल्लुक से जो दलील है, एक तो दलील ये है कि अल्लाहु खालिकु कुल्ली शय, कि अल्लाह सुबहानहु व तआला हर चीज का क्या है, अल्लाह सुबहानहु व तआला हर चीज का खालिक है, एक दलील तो ये हो गई। और इसी तरीके से एक दूसरी दलील जो अल्लाह सुबहान व तआला ने कुरान करीम के अंदर बयान फरमाई, हो सकता है शेख शायद आगे उसको जिक्र करें, खैर मैं बयान कर देता हूं। एक दूसरी दलील है सूरह सफात आयत नंबर 96 के अंदर, जिसके अंदर अल्लाह ताला फरमाता है वल्लाहु खलकाकुम वमा तअमलून,
हालांकि तुमको और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह ही ने पैदा किया, वल्लाहु खलकुकुम, और अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया, वमा तअमलून, और जो कुछ तुम करते हो। यानी बंदा तो मखलूक है ही, बंदे के काम, बंदा जो काम करता है ये भी मखलूक है, ये भी क्या, ये भी मखलूक है, ये सब कुछ मखलूक है। इसीलिए तकदीर को समझने के लिए इन चार मरातिब को समझना जरूरी है। जब एक इंसान इन चार मरातिब को अच्छे से समझ लेगा तो इंशाअल्लाह तकदीर का मसला उसे समझ में आ जाएगा। उसके बाद आप फरमाते हैं, वहादिहिल मरातिबुल अरबउ शामिलतुन लिमा यकूनु मिनल्लाहि तआला नफ्सिही वलिमा यकूनु मिनल इबादी فكل ما يقوم به العباد من أقوال أو أفعال أو طرق فهي معلومة لله تعالى مكتوبة عنده والله تعالى قد شاءها وخلقها। अब यहाँ पे शेख फरमाते हैं कि ये चारों मर्तबे यानी इल्म, किताबा, मशीआ, खल्क, ये चारों मरातिब शामिल हैं। इन चारों मरातिब तकदीर में वो सब कुछ शामिल है जो अल्लाह ताला की तरफ से है, है? लिमा यकूनु मिन अल्लाह ताला नफ्सही, जो अल्लाह की तरफ से है, वलिमा यकूनु मिन अल इबाद, और जो बंदों की जानिब से वाकई होता है। फकुल्लु मा यकूमु बिही अल इबाद मिन अक्वालिन, और बंदों से जो कुछ भी वाकई होता है, यानी बंदे जो कुछ भी करते हो, चाहे वो अकवाल यानी बातें हो, चाहे वो अफाल यानी काम हो, औ तुरुकिन या किसी चीज को छोड़ना हो, फहिया मालूमतुन लिल्लाहि तआला, तो इसका इल्म अल्लाह के पास है। मक्तूबतुन इंदहु, ये चीज अल्लाह के पास लिखी हुई है, वल्लाहु तआला कद शाअहा व खलकहा, और अल्लाह ताला की अल्लाह और जो अल्लाह की मशीयत में यानी अल्लाह के इल्म में भी ये चीज थी कि लिखी भी हुई है अल्लाह के पास, इसी तरीके से अल्लाह की मशीयत में भी है, वह खलकहा, और उसको पैदा भी अल्लाह सुबहानहु ताला ने किया। यहां पे शेख ने कहा कि कुल मा यकूम बिही अल इबाद मिन अक्वालिन, कि हर वो काम जो बंदा कर, हर वो यानी आमाल जो बंदा करता है, जैसे अक्वाल, अक्वाल मिसाल के तौर पर तस्बीह, तकबीर, तहलील, अल्लाह की किबरियाई बयान करना, अल्लाह की तौहीद को बयान करना, कुरान को पढ़ना, जिक्र अदकार करना, औ अफआल या अफआल काम, जैसे नमाज, रुकू, सजदा, क़याम, है, औ तुरूक या छोड़ना, जैसे मिसाल के तौर पर एक आदमी जैसे चोरी को छोड़ देता है, जिना को छोड़ देता है, शिर्क को छोड़ना, शराब को छोड़ना, सूद को छोड़ना, इस तरह की और सारी चीजें हैं। अब यहाँ भी शेख ने एक सवाल कायम किया कि फ़इदा क़ाला क़ाइल हल तर्क फ़िलु, कि कोई कहने वाला अगर ये कहे कि किसी चीज को छोड़ना, किसी चीज को छोड़ना क्या ये फ़िल है, काम है? नहीं, काम तो होता है जो आदमी करे, लेकिन आदमी किसी चीज को छोड़ देता है तो क्या ये भी काम है, ये भी फ़िल है? तो शेख फरमाते हैं, कुल्ला नाम, हाँ, लिअन्न तर्क कफ्फु नफ्स अन फिल, इसलिए कि छोड़ना जो होता है ये क्या होता है, कि एक आदमी अपने नफ्स को, कफ्फु नफ्स अन फिल, कि आदमी अपने रोक लेता है अपने आप को, अपने नफ्स को किसी काम से, फलकौनिही कफ्फन सार फिलन, तो उस काम से रोकने की वजह से वो क्या हो गया, वो फेल हो गया, वो काम हो गया। इदन फहुवा मखलूकुन लिल्लाहि अज्ज वजल, तो इसलिए ये भी अल्लाह सुबहान तआला की मखलूक है। फफिलुका मखलूकुम, तो तुम्हारा किसी काम को करना ये भी मखलूक है। व तर्कुका मखलूकुम, और तुम्हारा किसी काम को छोड़ना ये भी मखलूक है, ये भी क्या है, ये मखलूक है। फिर अल्लाह तआला, फिर शेख ने जो ये कहा, फहिया मालूमतुन लिल्लाहि مكتوبة عنده والله تعالى قد شاءها وخلقها نحن والحمد لله، يعني هم شكد الحمد لله هم ایمان لاتے ہیں کہ بندہ جو کچھ کرتا ہے یہ اللہ کے علم میں ہے، اللہ کے پاس لکھا ہوا ہے،
ये अल्लाह की मशीयत के मुताबिक हो रहा है, ये सब अल्लाह की मखलूक है, हम उनकी तरह नहीं है। जिनका जिनका जैसे जैसे जबरिया है, जबरिया का अकीदा क्या है, जो तकदीर के बाद में, इसको हम लास्ट में ही पढ़ते हैं, तकदीर के बाद में जो दो फिरके गुमराह हुए उनके उसके ताल्लुक से इंशाअल्लाह हम बाद में ही तफसील पढ़ेंगे। अब शेख हाफिज़ुल्लाह ने जो है इस ताल्लुक से कुछ आयात दी हैं, जैसे मिसाल के तौर पर कुरान करीम की एक आयत अल्लाह सुबहान तआला बयान फरमाता है, लिमन शाअ मिनकुम अन यस्तकीम वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन, सूरह तकवीर आयत नंबर 28 और 29। अल्लाह ताला फरमाता है ये लिमन शाअ मिनकुम अन यस्तकीम, यानी ये कुरान नसीहत है उसके लिए जो तुम में से सीधी राह पर चलना चाहे, वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन, और तुम कुछ भी नहीं चाह सकते जब तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन न चाहे, यानी बंदे की मशीयत, बंदे की चाहत अल्लाह की मशीयत के ताबे है। इसी तरह सूरह बकरा आयत नंबर 253 253 के अल्लाह ताला फरमाता है, वलो शा अल्लाहु मक्ततलू वलकिन अल्लाह यफअलु मा युरीद, अगर अल्लाह ताला चाहता तो ये आपस में न लड़ते, लेकिन अल्लाह जो चाहता है करता। इसमें भी अल्लाह की मशीयत का सबूत है कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो ये आपस में न लड़ते, लेकिन अल्लाह जो चाहता है वो करता है, यानी अल्लाह की मशीयत का मशीयत की दलील है। इसी तरह सूरह अनआम आयत नंबर 137 अल्लाह ताला फरमाता है, वलो शा अल्लाहु मा फअलूहु फذرهم وما يفترون, और अगर अल्लाह को मंजूर होता तो यो ये ऐसा काम न करते तो आप इनको और जो कुछ गलत बातें बना रहे हैं यूं ही रहने दीजिए, यानी अगर अल्लाह को मंजूर ना होता तो ऐसा काम ना करते। फिर अल्लाह ने फरमाया वल्लाहु खलकुकुम वमा तअमलून, हालांकि तुमको और जो कुछ तुम करते हो इसको पैदा करने वाला कौन है, अल्लाह ही है। फिर यहाँ पे शेख ने आखिर में ये बात कही है कि और लेकिन हमारा इस मशीयत इलाही के साथ ये भी अकीदा है कि अल्लाह ताला ने बंदे को कुदरत भी दी है, पावर भी दिया है, और बंदे को इख्तियार भी दिया, यानी बंदा अपनी मर्जी से कुछ कर भी सकता है, बंदा जो भी करता है बंदे को अपने काम के ताल्लुक से इख्तियार भी है और कुदरत भी। हाँ, कुछ कामों में बंदा मजबूर है, कुछ कामों में बंदा मजबूर है, लेकिन अक्सर काम ऐसे हैं जिन कामों के अंदर बंदे को इख्तियार है, बंदे को क्या है, बंदे को इख्तियार है। अब इस ये जो चीज हम जो है बाद में पढ़ेंगे इंशाल्लाह, कल किसी ने ये सवाल किया था कि एक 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 कायदा है, क्योंकि तकदीर का मसला हम लोग इतनी डिटेल के साथ तो नहीं पढ़ रहे कि तकदीर के कवायद के ताल्लुक से हम सारी बातें करें, लेकिन एक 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 कायदा है तकदीर का, बहुत तकदीर के ताल्लुक से एक बहुत अहम कायदा है, और ये है कि अशर्रु फिल मकदूरी ला फिल अकदारी, अशर्रु फिल मकदूरी ला फिल अकदारी, कि जो शर है यानी जो बुराई है ये मकदूर में है, तकदीर में नहीं है। अब मकदूर और तकदीर ये किसको कहते हैं, इसको समझना जरूरी है। तर्जुमा तो आसान है कि जो शर और बुराई है ये मकदूर में है, ला फिल अकदार, ना कि तकदीर में। कैसे, अल्लाह सुबहान व तआला से जो कुछ सादिर होता है, यानी अल्लाह जो कुछ करता है वो तकदीर है, अल्लाह सुबहान व तआला की इल्म में अल्लाह ने जो लिख दिया है ये सब क्या, ये सब तकदीर है। और जो काम बंदा करता है, जो बंदे से सादिर होता है, ये मकदूर है, ये क्या है, मकदूर है। तो जो शर है वो बंदे के काम में है, अल्लाह की तकदीर में नहीं है, ये असल। मिसाल से हो सकता है ये बात समझ में आ जाए, जैसे मिसाल के तौर पर जीना, अल्लाह सुबहान व तआला ने इसको, अल्लाह सुबहान व तआला ने इसको लिखा, इदा कद्दरहुल्लाह युकालु लहू, अल्लाह सुबहान व तआला ने इसको जब लिखा तो ये कहा जाता है कि युकालु लहू कदर, तो कहा जाता है कि ये कदर है, ये तकदीर है। तो फिलुल्लाह अल्लाह का जो फिल है, अल्लाह का जो काम है उसको कहा जाता है युकाल लहू कदर, उसको कहा जाता है कि ये कदर है।
फिल अब्दी, और बंदे का जो काम है, बंदा जो करता है, युकाल लहुल मकदूर, उसको कहा जाता है कि ये मकदूर है, उसको उसको क्या कहा जाता है, ये मकदूर है। इसी तरीके से अल्लाह सुबहान व तआला ने किसी चीज को अल्लाह सुबहान व तआला ने मुकर्रर किया, अल्लाह ने तकदीर में किसी चीज को तय किया, तो ये कजा है। अब मिसाल के तौर पर अल्लाह सुबहान व तआला ने कुफर को लिखा, ठीक है, तो कुफर ये अल्लाह सुबहान व तआला ने अल्लाह सुबहान व तआला ने इसको लिखा, तो ये कदर है, लेकिन जब बंदा इसको करता है तो ये मकदूर है। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने जिस चीज को लिख दिया, चाहे वो कुफर हो, चाहे वो जीना हो, चाहे वो चोरी हो, चाहे वो कोई भी बुराई, अल्लाह तआला ने जब उसको लिखा तो उसके अंदर शर नहीं था। इस चीज को आप लोग ध्यान से सुनेंगे तो ये चीज समझ में आएगी, वरना समझ में नहीं आएगी। अल्लाह सुबहान व तआला मिसाल को कुफर को लिखा, तो कुफर को अल्लाह ने लिखा तो कुफर उस वक्त बुरा नहीं था, कुफर के अंदर उस वक्त बुराई नहीं थी, यहां तक के बंदे ने कुफर किया तो इसके अंदर शर आया। ला शर्र फी कदाईही अबदन, अल्लाह ताला ने जो तकदीर में लिख दिया उसके अंदर किसी भी तरीके का कोई शर नहीं है। क्या, जब तक जमीन पे कुफर वाकई नहीं हुआ था तो कोई शर था नहीं। शर कब वाकई हुआ? शर वाकई हुआ जब कुफर जमीन के अंदर वाकई हुआ, लेकिन अल्लाह ताला ने तो, हमने पढ़ा कि कतब अल्लाह मकादीर अल-खलाइक कबल अन यखलुक अस-समावाति वल-अर्ध बिखमसीन अल्फ सना, कि अल्लाह ने जमीन और आसमान की पैदाइश से 50,000 साल पहले तकदीर लिख दी। कुफर लिखा हुआ था लेकिन शर था नहीं था। तो अल्लाह ताला ने जो लिखा था उसके अंदर शर नहीं था, लेकिन जब बंदे ने इसको किया तब शर हुआ। हाँ, तो कुफर कुफर के अंदर शर है। बादा सद्री ही मिन अल अब्दी, जब बंदे ने कुफर किया तब, लेकिन जब अल्लाह ने लिखा था किसी ने नहीं किया था तो उसके अंदर शर नहीं था। तो अल-कुफ्रु बि-इतिबारी तकदीर अल्लाह तआला लहू खैर, कि कुफर अल्लाह सुबहानहू व तआला ने इसको मुकर्रर किया, अल्लाह सुबहानहू ने इसको लिखा, तो इस एतबार से, अल्लाह के एतबार से ये खैर है। इस एतबार से ये क्या है? खैर है। और जैसे कल हमने एक चीज पढ़ी थी कि अल्लाह सुबहानहू व तआला जो कुछ करता है, हमने कहा कि हम तकदीर के खैर और शर पर ईमान लाते हैं, तो शर कि अंदर जो जाहिरी तौर पर हमेशा उसके अंदर कुछ ना कुछ मसलहत होती है, कुछ ना कुछ हिकमतें और खैर पोशीदा होता है। मिसाल के तौर पर यहाँ पे एक चीज को हम समझें, जैसे मिसाल के तौर पर हम इसी चीज कुफर को ले लें, कि अगर कुफर ना होता तो क्या अल्लाह सुबहान व तआला की जो पाकीदा नाम है, जैसे गफ्फार, अर्रऊफ, अत्तवाब, अर्रहमान, अर्रहीम, फिर इनका कोई फायदा रहता? आज हम अल्लाह सुबहान तआला की इन नामों के जरिए से अल्लाह को पुकारते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, तो अगर कुफर ना होता तो फिर इन नामों का कोई फायदा भी नहीं होता, इन नामों का कोई फायदा भी नहीं होता। और इसी तरीके से अगर कुफर ना होता तो क्या अल्लाह सुबहान तआला रसूलों को भेजता? तो क्या अल्लाह सुबहान तआला किताबों को नाजिल करता? तो कुफर अगर ना होता तो ये जो मसाले हैं, ये अल्लाह के जो नाम है, ये जो रसूलों का भेजा जाना है, ये जो किताबों का नाजिल करना है, ये सारी चीजें ना होती। इसी तरीके से जैसे कल एक सवाल शेख ने कहा था कि इबलीस, इबलीस को पैदा करना, इसमें खैर है कि नहीं है? खल्क इबलीस खैरुन बेतिबारी कदर ही, इबलीस को पैदा करना, अल्लाह सुबहान तआला ने इबलीस को पैदा किया, इसमें खैर है। लेकिन
لكن باعتبار ما صدر عنه من الشر والضر والدعوة إلى الفجور والطغيان والكفر والشرك. لكن إبليس جو صادر ہوا جو چیزیں واقع ہوئی شر گمراہی کفر کی طرف دعوت، یہ کیا ہے؟ یہ جو ہے یہ شر ہے، یہ کیا ہے؟ یہ شر ہے. تو اسی لیے جو یہ قاعدہ ہے کہ الشر فی المقدور، کہ شر جو ہے یہ بندے کے کاموں میں، لیس فی القدر، نہ کہ اللہ کی قدر میں، نہ کہ اللہ کی قدر میں ہے. تقدیر اللہ نے کب لکھی ہے؟ تقدیر اللہ نے کب لکھی ہے؟ یہ اللہ نے زمین و آسمان کے 50,000 سال پہلے لکھی، لیکن یہ کفر و فساد زمین میں کیا اسی وقت پھیل گیا تھا؟ نہیں، یہ تو بعد میں انسانوں نے کیا، یہ بعد میں انسانوں نے کیا. جو جب کفر اور فساد صادر ہوا تب زمین کے اندر جو ہے یہ چیز جو ہے یہ چیز جو ہے وجود میں آئی. تو یہ قاعدہ جو ہے کہ الشر فی المقدور لا فی الاقدار، کہ جو شر ہے وہ مقدور میں، یعنی جو بندہ جو کام کرتا اس میں ہے، نہ کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے جو تقدیر مقرر کیے اس میں ہے. اللہ سبحانہ و تعالی سے ہم دعا کرتے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں تقدیر کے مسائل کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جو کچھ ابھی تک ہم نے پڑھا اس تعلق سے اللہ سبحانہ و تعالی اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وصلی اللہ علیہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك.